छाया जी, आपके लिए एक शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मैंने शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है जी। बहुत खूबसूरत है आंखें तुम्हारी छाया जी, कि बहुत खूबसूरत है आंखें तुम्हारी, इन्हें बना दो ना किस्मत हमारी, किस्मत हमारी। हमें नहीं चाहिए जवानी की खुशियाँ छाया जी, कि हमें नहीं चाहिए जवानी की खुशियाँ, अगर मिल जाए हमें मोहब्बत तुम्हारी, मोहब्बत तुम्हारी। आई लव यू छाया जी। बहुत प्यार करते हैं हम आपसे और हमेशा करेंगे।